सो हे गाइस, क्या आप भी जामसौली हनुमान टेम्पल बाइक से जाना चाहते हैं? जामसौली टेम्पल नागपुर से अराउंड 70 किलोमीटर दूर एक सुंदर सी प्लेस मध्य प्रदेश पर है। उसके लिए आपको अपने बाइक से नागपुर छिंदवाड़ा हाईवे से होते हुए जाना होगा, जहाँ के नज़ारे देखने लायक है। जामसौली से 1 किलोमीटर दूर पर ही एक वाटरफॉल भी है, जहाँ आपको काफी अच्छा व्यू देखने को मिल सकता है। अगर आप बारिश में जाते हैं तो आपको वहाँ के नज़ारा कुछ ऐसा दिखाई देगा। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी।